वाओ, अभी हम नहाने जा रहे हैं। यो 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 गाइस, हम बारिश में नहा रहे हैं। बहुत तेज बारिश आ रही थी तो मैं बारिश में नहाने आ गया हूँ। मेरा मन बारिश बहुत तेज आ रही है। आप भी बाहर जाके नहाते हुए बारिश आ रही है। फ्रेश फील हो रहा है। हम दो बार नहाए हैं, एक तो बारिश में एंड देन टंकी के पानी से, और बहुत ही ज़्यादा फ्रेश फील हो रहा है एंड हेयर एकदम मस्त लग रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया आज तो। एंड अगर आपके वहाँ भी बारिश आ रही हो